ये सुबह का प्रसाद है। हमारा लोगी आप ये एक और देने और भैया ये हमें पता चला है 200 साल पुराना मंदिर है। नहीं और ज़्यादा और ज्यादा? से कम 500-700 साल। ये पकड़ो। अच्छा जी पकड़ी है। चला के मुझे दे दीजिएगा हाँ यहाँ पे हटा दीजिए। हटा दीजिए। ये कैसे सजाती हैं आप ये? जय स्वामी जी महाराज जो भगवान जी महाराज